मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। उम्मीद है आप बखैर आफियत होंगे। आपको बखूबी मालूम है, पहले ही दिन बताया गया कि इस ग्रुप के ज़रिए आपको अहकाम शरा बताए जाएंगे, शरई मसाइल से वाकिफ़ किया जाएगा आपको। इससे पहले एक मसला डाला गया जिसका ताल्लुक तहारत से था और तहारत के अहम मसले से था, जिसकी लोगों को अशद ज़रूरत थी, यानी कपड़ा पाक करने का तरीक़ा क्या होता है और वो भी आसान तरीक़ा क्या होता है, वो बताया गया। आप ज़रा भी तवज्जो देंगे तो बहुत ही अच्छे अंदाज में आप कपड़े पाक करने के तरीक़े सीख जाएंगे। उसी ज़िम्न में आज का भी मसला रहेगा, यानी कपड़ा पाक करने का तरीक़ा आज भी बयान किया जाएगा, लेकिन थोड़ा सा उससे मुख्तलिफ रहेगा। इससे पहले जो बताया गया, हाथ से धुलने का तरीक़ा बताया गया और उसमें यह समझाया गया कि बगैर निचोड़े हुए बआसानी कपड़ा पाक कर सकते हैं। आज बताया जाएगा कि वॉशिंग मशीन से कपड़ा कैसे पाक करेंगे। हाथ से लोग उमूमन धुलते हैं तो जानते भी हैं, किसी हद तक वाक़फ़ियत होती है, इल्म होता है पाक करने का, लेकिन वॉशिंग मशीन से लोग परेशान रहते हैं कि कैसे पाक करें। बहुत सारे लोग कहते हैं वॉशिंग मशीन से कपड़ा पाक ही नहीं हो सकता है, फ़कत हाथ से धुलने में पाक होगा। ऐसा क़तअन नहीं है, शरीयत में बहुत वसाअत है, शरीयत किसी को मजबूर नहीं करती है। तो इस लिहाज से उससे भी आप वॉशिंग मशीन के इस्तेमाल से कपड़ा पाक कर सकते हैं। तो आप बगौर सुने कि वॉशिंग मशीन से कपड़ा कैसे पाक करेंगे। वॉशिंग मशीन में जो ऊपर से पानी आता है उसको आप खोल करके रखेंगे और नीचे से जो पानी गिरता है उसे खोल देंगे, वो गिरता रहेगा। यानी पहले वॉशिंग मशीन में आप कपड़े डाल दें और हाथ से दबा करके रखें, फिर पानी उसमें भर दें। जब पानी मुकम्मल भर जाए तो फिर ऊपर का पानी जारी रखें और नीचे से आप नल खोल दें, पानी गिरता रहेगा ऊपर से और नीचे से सप्लाई होती रहेगी। ये मुसलसल पानी का बहना ये माए जारी का हुक्म रखेगा। माए जारी यानी बहते हुए पानी का हुक्म रखेगा, जिससे आपका कपड़ा निहायत ही अच्छे अंदाज में पाक हो जाएगा। क्योंकि शरई मसला है कि माए जारी में कपड़ा धुलने से कपड़ा पाक हो जाता है, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आप धुलते वक्त इस चीज़ को ख्याल रखें कि कोई नजासत का असर आपके कपड़े पर बाकी ना रहे। अगर असर नजासत आपके कपड़े पर बाकी है तो कपड़ा नापाक का नापाक रहेगा। इस चीज़ का ख्याल रखेंगे कि नजासत का असर कपड़े पर कोई बाकी ना रहे, यानी नजासत कपड़े पर लगी हुई ना रहे। आपके कपड़े से नजासत दूर हो जाएगी, पानी बहता रहेगा, ऊपर से आता रहेगा, नीचे बहता रहेगा। आपका कपड़ा और जहां वो पानी रहेगा वो हिस्सा, मशीन का वो हिस्सा, सारे जुज़ पाक हो जाएंगे, सारे पार्ट पाक हो जाएंगे। ऐसा नहीं कि कपड़ा पाक हो गया अब मशीन में दूसरा पानी डालें और उसे धुलें ताकि मशीन भी पाक हो जाए। हाँ, एक मसला ज़रूर है कि कपड़ा धुलने से पहले मशीन को आप धुल सकते हैं, ताकि इससे पहले अगर नापाक रही हो तो अब पाक हो जाए। जब पाक हो जाए तब आप धुलना शुरू करें, ताकि हर एतबार से आप मुतमईन हो जाएं और कपड़ा निहायत ही तैयब ताहिर बढ़िया से अच्छे से पाक हो जाए। इसी तरह से मसाइल आपको इंशाअल्लाह मुसलसल नश्र होते रहेंगे, पहुँचाते रहेंगे। और अगर हमारे समझाने में, बताने में आपको समझ में ना आए या कोई और दुश्वारी हो तो आप कमेंट करके हमें आगाह कर सकते हैं। इंशाअल्लाह इत्मीनान बख्श जवाब आपको दिया जाएगा। हत्तल इम्कान हमारी मुमकिन कोशिश होगी कि आपको मुतमईन किया जाए और आसान से आसान अंदाज में आपको अहकाम शरा से आगाह किया जाए। आप कमेंट में आप अपनी राय दे सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला।